Hello everyone, in this video we are going to cover exercise 1.2 class 8 chapter 1 rational numbers NCERT mathematics. This is the first topic in this chapter, that is representation of rational numbers on number line, means how we can represent rational numbers on number line, right? Firstly, let's discuss about the rational numbers as we have discussed in our previous video also. Firstly, we are having natural numbers. All counting numbers are called natural numbers, and set of natural numbers is denoted by capital N, like 1, 2, 3. The numbers which comes naturally when we are count the things, when we are going to count the things, right? If you will add 0 in this set will become set of whole numbers, right? All natural numbers including 0 form a set of whole numbers. If you will add all negative numbers in it, minus 1, minus 2, minus 3, as many as negative numbers, as many we are having positive numbers, right? This set, this is our new set and denoted by capital Z. This is called set of integers. What are called integers? All positive numbers, all negative numbers including 0 form a set of integers. Now, if we will add fractional numbers in this set, right? If we will add 2 by 3, if we will add 7 by 9, if we will add minus 3 by 2, all positive fractions, all negative fractions, if we will add in this set will become set of rational numbers, right? It means what we have in set of rational numbers, all natural numbers, whole numbers, integers, and all fractional numbers together form a set of rational numbers, right? All natural numbers are rational numbers because they can be represented in the form of P upon Q. P upon Q means you can put denominator 1 here in all these numbers. Similarly, 0 also can be written as 0 upon 1. All these negative integers can be written as minus 1 upon 1, minus 2 upon 1, minus 3 upon 1. Together, all these numbers form a set of rational numbers. All positive numbers, all negative numbers, all including 0 and all fractional numbers together form a set of rational numbers. Now, our topic is representation of rational numbers on number line. How to represent these rational numbers on number line? Do you remember how to represent natural numbers on number line? Do you know how to draw your number line? As we know that this is our number line, right? If you want to draw a number line for natural numbers, we don't have arrowhead on this one side because we don't have any natural number which is smaller than 1. All natural numbers are positive numbers and greater than 1. This first will be 1. Then at equal space, right? 3, then 4 and so on. And this is called number line for natural numbers, right? We have arrowhead only one side, which tells us that we are having infinitely many natural numbers, right? This is number line for natural numbers. Now, how to plot whole numbers on number line? As we know that 0 is the smallest whole number. So it will begin from 0. It will begin with 0, then 1, then 2, then 3, then 4, then 5, right? Likewise, we can plot other whole numbers on this number line. Now, how to draw number line for integers? This is our number line. We need to put arrowheads on both sides. In the middle, we are having 0. On right side, at equal space, we are having positive numbers 1, 2, 3. On left side, we are having negative numbers, right? And on both sides, this is positive infinity, this is negative infinity. Means we are having infinite many positive numbers and infinite many negative numbers. This is called number line for integers. You know how to plot minus 7 on number line, minus 5 on number line, 3 on number line, right? Positive numbers will be on right side of 0 and negative numbers should be on left side of 0. All negative numbers are smaller than 0 and all positive numbers are greater than 0. Positive numbers are on left, right side, and negatives are on left side of 0, right? Now our topic is how to plot these fractional numbers on number line. Inke baare mein hame pehle se hi pata tha beta. Ye humne pichli class mein pehle se hi padha hua tha
कि अगर हमने 1, 2, 3, 4 को नंबर लाइन पे प्लॉट करना है तो कैसे कर सकते हैं. अगर नेगेटिव नंबर्स हैं -1, -2, -3 तो ये जीरो के लेफ्ट साइड पे आते हैं. हाउ वी कैन प्लॉट देम राइट नाउ. आवर टॉपिक इन क्लास 9th इज हाउ टू प्लॉट दीज फ्रैक्शनल नंबर्स ऑन नंबर लाइन. देन इन क्लास 9th वी आर हैविंग हाउ टू प्लॉट irrational numbers on number line, right? Then in class 10th we are having real numbers, real number line, right? So let's discuss about how to plot these rational numbers, these fractional numbers on number line. Now let's discuss how to plot fractional numbers on number line. If we are having 2/3, if we are having 7/9, if we are having 8/4, if we are having 2/7, how we can plot these numbers on number line. If we are having numbers with denominator 1, jaise natural numbers hain, whole numbers hain, integers hain, we know that how to plot these numbers on number line and it is very easy for us, right? Now, how to plot these rational numbers on number line when we don't have denominator 1, right? We are having some number, some integer in the numerator and some integer in the denominator. How we can plot them on number line? As we know that these type of numbers are called fractional numbers, right? Do you know the meaning of fraction? What is called fraction? Fraction means part of a whole, right? If you are having whole means one complete thing you have, like this is the complete circle with me. If I will divide this circle into four parts, four equal parts, right? So this four will become its denominator, right? Its four will become its denominator. Kitne parts mein humne cheez ko divide kiya hai? In how many parts the one unit has been divided? That becomes its denominator. Now, if I am considering only one out of these four parts, the fraction will become 1/4. This numerator, the number above this division line tells us that how many parts we have considered. And this denominator tells us that how many total parts we have divided one unit, right? If I will take 2 out of 4, so it will become 2/4 as I took 2 parts out of 4 parts, right? This is called fraction. Fraction means it tells us the part of a whole, right? Now, how we can plot these type of numbers on number line? Let's start with it. Okay, let's firstly discuss a little bit about the fractions. As if you remember better, do you know how many types of fractions do we have? We are having proper fractions. Proper fractions. And improper fractions. What are called proper fractions? Proper fractions are those in which we are having our numerator and denominator, where numerator is smaller than the denominator, right? यहाँ पे हमारा numerator denominator से क्या होता है? छोटा होता है. For example, 2/3. 3 is our denominator, means we have divided this thing into 3 parts and we took 2 parts out of 3, right? 1/7 means total 7 parts were there and we took 1 out of 7. Whenever we are having numerator smaller than the denominator, these type of fractions are called proper fractions. And values of proper fractions always lying between 0 and 1. Proper fraction always greater than 0 and smaller than 1. Beta, aisa nahi hai. Always not only 0, it can be 0 and minus 1, right? If we are having any negative number. Agar hum positive proper fraction ki baat karte hai, to it is lying between 0 and 1. If we talk about negative proper fraction, then it will lie between 0 and minus 1, right? It can be like if we are having any number -3/4, so it will lie between this proper fraction will be lie between this is
Here we are having, it will lie between 0 and minus 1, right? Is it clear? Proper fractions are always lying between 0 and 1 or 0 or minus 1. If it is positive, it will lie between 0 and 1. If it is negative, it will lie between 0 and minus 1. Now let's talk about improper fraction. But an improper fraction, if it is fraction, obviously numerator upon denominator will be there. When numerator is greater than the denominator, these type of fractions are called improper fractions, right? Like 7 by 4, like 3 by 2. These fractions are called improper fractions, and improper fractions further can be converted into mixed fractions, right? जो improper fractions होती है 7 divided by 4, 4 ones are 4, what is the remainder? 3. Now how we can write it into mixed fraction? 1, 3 by 4, right? When you will multiply this 4 ones are 4 plus 3, that is 7 by 4. Is it clear? अब ये सारी चीज़ें बताना बहुत ज़रूरी थी, क्योंकि अगर आपको इन चीज़ों की बहुत अच्छे से नॉलेज होगी तभी आप इन नंबर्स को जब प्लॉट करोगे तो आपको ऐसा नहीं है कि आपको लर्न करना पड़ेगा, ऑटोमेटिकली आपके माइंड में चीज़ें स्ट्राइक करेंगी कि अगर ये इम्प्रॉपर फ्रैक्शन है तो ऑब्वियसली ये 0 और 1 के बीच में लाई नहीं करेगी, उससे बड़ी होगी, राइट? अगर ये प्रॉपर फ्रैक्शन है तो इट विल लाई बिटवीन 0 एंड 1. तो अभी चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन प्लॉट करके देखते हैं एक नंबर लाइन पे. This is our first question. Represent 1 by 2 on number line. बहुत सिंपल सा है. 1 by 2 means half. Half को अपने number line के ऊपर plot करना है. Is it a proper fraction or improper fraction? 1 by 2 is a proper fraction as numerator is smaller than the denominator. It means definitely it will lie between 0 and 1. ये 0 और 1 के बीच में lie करेगी, ठीक है? अब हमें अपने number line draw किया. As we know that in the middle we are having 0, on right side we are having positive numbers, right? So at equal distance we have to plot our numbers. अब देखो बेटा ये 0 है, ये 1 है. अब 0 और 1 की space को हमने कितने parts में divide करना है? 2. What is the denominator here? 2 ना. हमें पता है कि ये number 0 और 1 के बीच में कहीं lie करता है, क्योंकि ये proper fraction है. इसका मतलब अगर ये 0 और 1 के बीच में lie करता है तो हमने इसको कितने इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करना है? वी हैव टू डिवाइड इट इनटू टू इक्वल पार्ट्स. टू डिवाइड दिस स्पेस इनटू टू इक्वल पार्ट्स वी नीड इट्स मिड पॉइंट. दिस वन, दिस इज फर्स्ट पार्ट एंड दिस इज सेकंड पार्ट, राइट? नाउ हाउ मेनी पार्ट्स वी हैव टू टेक अमंग दिस टू पार्ट्स? वन पार्ट आउट ऑफ दिस टू पार्ट्स. तो ये पूरे दो पार्ट्स थे जिसमें से हमें एक पार्ट लेना है, तो एक पार्ट इतना हुआ ना. दिस इज 1/2. If you are having number 1/3, अब क्या करोगे? Now again, we have to draw a number line. Again, it is a proper fraction. And here we are having denominator 3, right? This numerator is smaller than the denominator. This is our 0, this is 1. अब हमने 0 और 1 के बीच की space को कितने parts में divide करना है? जितना denominator होता है. बेटा fraction का मतलब ही यही होता है. The number below this division line tells us that in how many parts we are going to divide, right? And number above this number line tells us how many parts we have to take, right? We have to consider from these parts, jitne parts humne divide kiye usme se humne kitne parts ko consider kiya hai. 3 parts mein divide karo isko. This is 3 equal parts. 1, 2 and 3 equal parts, right? Now how many parts we have to take these 3 parts? 1. एक पार्ट तो इतना ही हुआ ना. दिस इज 1/3. होप इट इज क्लियर. इफ आर डिनोमिनेटर इज 1/8, नाउ व्हाट वी विल डू? वी विल अगेन, इट इज अ प्रॉपर फ्रैक्शन एंड व्हाट इज इट्स डिनोमिनेटर? डिनोमिनेटर इज 8. नाउ इट विल लाई बिटवीन 0 एंड 1. 0 एंड 1, राइट? अब मैंने इतना ज्यादा डिस्टेंस क्यों लिया इनके बीच में? बिकॉज हमें इसको कितने इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करना है? 8. हाउ मेनी नंबर्स लाइंग बिटवीन टू नंबर्स ऑन नंबर टू नेचुरल नंबर्स ऑन नंबर लाइन? इनफिनाइट मेनी. बहुत सारे ऐसे नंबर्स होते हैं जो 0 और 1 के बीच में लाई करते हैं, राइट? नाउ वी हैव टू प्लॉट 1/8 ऑन नंबर लाइन. तो इस स्पेस को हमने कितने पार्ट्स में डिवाइड करेंगे? 8.
1, 2, 3, 4, 5, 6, इसको थोड़ा सा आगे बना ले, 7 एंड 8. तो मैं अपना 1 यहाँ पे बना लेती हूँ. पार्ट्स कितने बन गए, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 एंड 8. तो दिस इज आर 1. राइट, नाउ टोटल 8 पार्ट्स में हमने इस स्पेस को डिवाइड कर लिया 0 और 1 की. अब हमें प्लॉट क्या करना है, 1/8. चलिए इंस्टेड ऑफ 1/8 अगर मैं आपको बोलूं आपने प्लॉट करना है 5/8. नाउ टोटल हाउ मेनी पार्ट्स विल बी देयर, 8. एंड हाउ मेनी पार्ट्स यू आर सपोज्ड टू कंसीडर, 5. दिस इज 1 2 3 4 एंड 5. दिस इज आवर रिक्वायर्ड नंबर 5/8. इज इट क्लियर? नाउ इफ यू आर हैविंग माइनस नेगेटिव नंबर्स, लेट्स टेक वन एग्जांपल ऑफ नेगेटिव नंबर्स. पहले हम सिर्फ प्रॉपर फ्रैक्शंस के बारे में डिस्कस करते हैं, फिर इम्प्रॉपर पे जाते हैं. ठीक है, नाउ दिस इज रिप्रेजेंट -3/7 ऑन नंबर लाइन. अगेन दिस न्यूमिनेटर, अभी आपने ये नेगेटिव साइन कंसीडर नहीं करना है. न्यूमिनेटर इज स्मॉलर देन द डिनोमिनेटर, राइट? इट मीन्स दिस इज अ प्रॉपर फ्रैक्शन बट इट इज नेगेटिव. नाउ दिस विल बी ऑन विच साइड ऑफ जीरो, ऑन लेफ्ट साइड ऑफ जीरो. दिस इज आवर जीरो. Right, in how many parts we have to divide the space between 0 and 1? 7 parts. So let us consider 1 here. अगर जरूरत हुई तो हम extend भी कर सकते हैं. 7 parts में 0 और 1 के बीच की space को 7 equal parts में divide करते हैं. Because we have denominator 7. This is 1, 2, 3, 4, 5, 6. एंड 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6 एंड 7 इक्वल पार्ट्स में हमने इसको डिवाइड कर दिया. नाउ हाउ मेनी पार्ट्स वी हैव टू, दिस इज 0 एंड दिस इज -1, राइट? 0 और -1 के बीच में लाया करेगा बिकॉज दिस इज अ नेगेटिव प्रॉपर फ्रैक्शन. अब आपने ये तो कर दिया, अब आप बताइए कि ये कहाँ पे लाया करेगा. दिस इज हाउ मेनी पार्ट्स वी हैव टू टेक, 3 पार्ट्स, 1, 2 एंड 3. तो दिस विल बी आर रिक्वायर्ड नंबर -3/7. Is it clear? This number will be -3/7. बेटा एक बार इसका प्रॉपर प्रोसीजर समझो. बाकी इसको ड्रॉ करने के बहुत सारे मेथड्स होते हैं जिसकी वजह, जिसकी हेल्प से हम बहुत इजीली नंबर्स को नंबर लाइन पे ड्रॉ कर सकते हैं. नाउ लेट्स टेक वन एग्जांपल ऑफ इम्प्रॉपर फ्रैक्शन, हाउ टू प्लॉट इम्प्रॉपर फ्रैक्शंस ऑन नंबर लाइन. नाउ लेट्स टेक वन एग्जांपल, 7/4. As we know that numerator is greater than the denominator, so it is improper fraction. अगर ये improper fraction है तो अब ये 0 और 1 के बीच में लाई नहीं करेगी, ये 1 से बड़ी है. तो अब ये किन दो numbers के बीच में लाई करेगी? You can check from here, 7/4. 4 ones are 4, remainder will be 3. This is 1, 3/4 means ये 1 से बड़ी है. 3/4 पार्ट 1 से ये बड़ी है. ये 1 एक कंप्लीट पार्ट आ रहा है इसमें, और 3/4 इसमें 3/4 इसके साथ आ रहा है, राइट? दिस इज 1 3/4 मींस, अगर मैं इसको एक्चुअल में लिख के बताऊं तो इसका क्या मतलब होता है बेटा? अगर आपके पास दो कंप्लीट सर्कल्स हैं, हाउ वी कैन रिप्रेजेंट दिस 1 3/4 मींस, एक सर्कल को हमने पूरे का पूरा ही कंसिडर किया है. वट अबाउट दिस सेकेंड सर्कल? इस सर्कल को जब हमने 4 इक्वल पार्ट्स में डिवाइड किया तो उसमें से हमने कितने पार्ट्स कंसिडर किए? 3/4. इफ यू विल, अगर आप इसको भी 4 पार्ट्स में कंसिडर कर लो, 4 पार्ट्स में डिवाइड कर लो, यहाँ पे तो आपने 4 के 4 पार्ट्स कंप्लीट लिए, मींस एक होल लिया आपने 1, राइट? एंड आउट ऑफ दीज 4 पार्ट्स यू टुक 3 पार्ट्स, मींस ये 1 और 2 के बीच में लाई करेगा. 1 से बड़ा है और 2 से छोटा है. तो दिस इज 1, दिस इज 3/4. इफ यू विल एड देम यू विल गेट 1 3/4. इज इट क्लियर टू यू ऑल? Means, अब ये नंबर यहां से हमें पता चल जाता है कि जितना ये होल पार्ट है, होल पार्ट कितना है इसका? 1. इसका मतलब ये 1 और इसके आगे वाले नंबर 1 और 2 के बीच में लाई करेगा 7/4. तो अब इसको कैसे करते हैं नंबर लाइन पे रिप्रेजेंट? तो वन मेथड इज, अब 7/4 को हमने फ्रैक्शंस में कैसे लिखा था? 1 3/4. ड्रॉ योर नंबर लाइन. इन द मिडल वी आर हैविंग 0, राइट? देन वी आर हैविंग 1, then we have 2, and this number is lying somewhere between 1 and 2, right?
अब बेटा हम वन और टू के बीच के स्पेस को डिवाइड करेंगे कितने पार्ट्स में, फोर पार्ट्स में, और उसमें से कितने पार्ट्स कंसिडर करेंगे, थ्री पार्ट्स. दिस इज वन, यहाँ पे कर लेते हैं वन, वन टू एंड थ्री, थ्री पार्ट्स में डिवाइड हो गया. अब इसमें से हमने कितने पार्ट्स कंसिडर करने हैं, थ्री. दिस इज थ्री बाय फोर. दिस इज वन मिनट, नहीं नहीं बेटा यहाँ पे डिनोमिनेटर कितना है, फोर, तो हमें इसको फोर पार्ट्स में डिवाइड करना है ना, थ्री में थोड़ी ना करेंगे हम, फोर पार्ट्स में डिवाइड करेंगे इसको. डिनोमिनेटर टेल्स अस इन हाउ मेनी पार्ट्स वी हैव टू डिवाइड इट. दिस इज वन टू थ्री एंड फोर, हमने इसको फोर पार्ट्स में डिवाइड कर दिया. एंड आउट ऑफ फोर हाउ मेनी पार्ट्स वी हैव टू कंसिडर, थ्री पार्ट्स, वन टू एंड थ्री. तो दिस विल, दिस इज आवर रिक्वायर्ड नंबर, वन थ्री बाय फोर. एक तो ये मेथड है प्रॉपर हाउ वी कैन डू, दिस इज वन थ्री बाय फोर ऑन नंबर लाइन. अनदर इजिएस्ट वे टू डू, अगर आपको ऐसे नहीं समझ में आ रहा है तो इसका एक करने का और भी मेथड है. एज वी नो दैट सेवन अपॉन फोर इज अ पॉजिटिव नंबर, राइट, इट विल लाई ऑन राइट साइड ऑफ जीरो. तो लेट्स राइट हेयर जीरो, देन जितना इसका न्यूमिनेटर है वहां तक आप पॉइंट्स मार्क कर लो, वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स सेवन. दिस इज सेवन, राइट. नाउ डिवाइड ईच बाय फोर, हर एक को फोर से डिवाइड कर दो. ये क्या था, वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स एंड सेवन. नाउ डिवाइड ईच बाय फोर, अब ध्यान से देखो, जीरो डिवाइडेड बाय एनीथिंग गिव्स अस जीरो, फोर डिवाइडेड बाय फोर गिव्स अस वन, एंड दिस इज आवर रिक्वायर्ड नंबर सेवन बाय फोर. ऑटोमेटिकली ये वन से आगे चला गया, कितने स्टेप्स आगे चला गया, वन टू एंड थ्री स्टेप्स. मींस हमने इसको जब मिक्स्ड फ्रैक्शन में कन्वर्ट किया था तो ये कितना था, वन थ्री बाय फोर. मींस दिस इज कंप्लीट वन, राइट, और वन से आगे कितने पार्ट्स हैं, थ्री पार्ट्स. जब हमने बेस को कितने पार्ट्स में डिवाइड किया, फोर इक्वल पार्ट्स में. इज इट क्लियर टू यू ऑल. अब इसके आगे वाला अगर आप नंबर लोगे तो यू विल गेट एट अपॉन फोर, दैट इज टू. इज इट क्लियर, इट इज लाइंग बिटवीन वन एंड टू. होप इट इज क्लियर, लेट्स मूव ऑन आवर एक्सरसाइज. द सेम क्वेश्चन इज आवर फर्स्ट क्वेश्चन ऑफ एक्सरसाइज, रिप्रेजेंट सेवन अपॉन फोर ऑन नंबर लाइन. अब आप सबको पता चल गया होगा कि इसको कैसे ड्रॉ करना है नंबर लाइन के ऊपर. एज इट इज अ पॉजिटिव नंबर, इट विल लाई ऑन राइट साइड ऑफ जीरो. पहले आप यहाँ पे जीरो बना लो, नेगेटिव नंबर्स की नीड ही नहीं है तो इसलिए हम ड्रॉ भी नहीं करेंगे, राइट. हाउ मेनी पार्ट्स, जितना इसका न्यूमिनेटर है उतने पॉइंट्स मार्क कर लो, वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स एंड सेवन. नाउ डिवाइड ईच बाय फोर, जीरो बाय फोर, वन बाय फोर, टू बाय फोर, थ्री बाय फोर, फोर बाय फोर, फाइव बाय फोर, सिक्स बाय फोर एंड सेवन बाय फोर, राइट. अब जो आपका रिक्वायर्ड नंबर है, सर्कल इट, राइट, एंड दिस इज ऑल्सो रिक्वायर्ड बेटा. जीरो अपॉन समथिंग गिव्स अस जीरो, फोर अपॉन फोर गिव्स अस वन, एंड दिस इज आर रिक्वायर्ड नंबर विच इज लाइंग बिटवीन वन एंड टू. अब ये वन है तो वन के आगे कौन सा नंबर आएगा, टू. कहां पे आएगा ये, एट अपॉन फोर लोगे तो आपके पास क्या आएगा यहां पे, टू. इज इट क्लियर, नाउ लेट्स मूव ऑन आवर नेक्स्ट पार्ट. दिस इज माइनस फाइव अपॉन सिक्स. अब आप यहाँ पे देखो, एक तो ये नेगेटिव नंबर है, मीन्स इट विल लाई ऑन लेफ्ट साइड ऑफ जीरो. सेकेंड इज इट्स न्यूमिनेटर इज स्मॉलर देन द डिनोमिनेटर, इट विल डेफिनेटली लाई बिटवीन जीरो एंड वन. तो हम चेक करके देख लेते हैं कैसे बोला था. फर्स्टली यू हैव टू ड्रॉ योर नंबर लाइन. एज इट इज अ नेगेटिव नंबर तो ये जीरो की लेफ्ट साइड पे आएगा. अब हम जीरो यहाँ पे ड्रॉ करेंगे, पॉजिटिव साइड्स की हमें नीड नहीं है इसलिए हम ड्रॉ नहीं करेंगे. वी हैव टू ड्रॉ जीरो, एंड दिस इज हाउ मेनी पार्ट्स. अब मैंने बोला था जितना आपके पास न्यूमिनेटर है उतने पॉइंट्स मार्क कर लो जीरो की लेफ्ट साइड पे. कितना है न्यूमिनेटर यहाँ पे, फाइव. तो प्लॉट करिए, वन माइनस वन, माइनस टू, माइनस थ्री, माइनस फोर, माइनस फाइव. बट बेटा हमेशा ध्यान रखना है इक्वल स्पेस पे ये नंबर्स आपने प्लॉट करने हैं, राइट. नाउ यू हैव टू डिवाइड ईच बाय सिक्स,
This is 0 by 6, minus 1 by 6, minus 2 by 6, minus 3 by 6, minus 4 by 6 and minus 5 by 6. And this is our required number. Right? अब आपको कैसे पता चला कि ये 0 और 1 के बीच में लाई करता है? अगर आप इससे आगे वाला नंबर भी बनाते हैं, minus 6 by 6, it gives us minus 1 and 0 upon 6 is 0. Now you can see this number is lying between 0, 0 and minus 1, right? This is minus 5 upon 6. Now let's move on our second question. Now our next question is, represent minus 2 by 11, minus 5 by 11, minus 9 by 11 on a number line. A number line means on one number line you have to represent all these numbers. पहले तो देखो बेटा, all these three numbers are negative numbers. If they are negative, they are smaller than 0 and these numbers lie on left side of 0. Firstly, draw your number line with the help of a scale and pencil. This is our 0. Now on left side, you have to mark negative numbers. What is the maximum among all these three numerators? Minus 9. So this is minus 1, minus 2. Equal space should be there in between. Minus 3, minus 4, minus 5, minus 6, minus 7. We can extend. This is minus 8 and this is minus 9. Now what is the denominator of all of these? 11. Now divide all these numbers by 11. And circle the numbers which we have to represent. Minus 2 by 11, then minus 5 by 11, then minus 9 by 11. Right? And you can see all these three numbers are in proper fractions. So they will lie between 0 and 1. So if we extend this number line ko thoda aage extend karte hain, to here we will get minus 10 upon 11 and this will be minus 11 upon 11. Minus 11 upon 11 is 1 and this is 0. 0 and minus 1, you can see all these three numbers are lying between 0 and minus 1. Okay? Now this is question number 3. Write 5 rational numbers which are smaller than 2. 2 se chote aapne 5 rational numbers likhne hai. Do you remember beta? Zaruri nahi hai ki agar aapne yahan pe rational numbers likhne hai to aap yahan pe fractions mein hi number likhoge. Do you remember? All natural numbers are rational numbers. All whole numbers are rational numbers. All integers are rational numbers. So you can instead of writing here fractional numbers, even you can numbers like 1, 0, minus 1, minus 2, right? मैं आपको दोनों तरह से करके बताती हूँ. देखो, आपने 2 से छोटे 5 rational numbers लिखने. All natural numbers are rational numbers. All whole numbers are rational numbers. All integers are rational numbers. अब 2 से छोटे कौन-कौन से rational numbers हैं? Smaller than rational numbers. Smaller than 2 are 0, firstly 1, then 0, then you can write, yahan se 2 hai na, to is side pe aayenge na, 2 ke left side mein 0, 1, then 0, then minus 1, then minus 2, then minus 3, and minus 4. Because ये सारे number 2 से smaller हैं, तो 2 के कौन सी side पे आएंगे? 2 के left side में आएंगे. अगर यहाँ पे 2 है 1 के आगे, तो all these numbers are smaller than 2, right? अगर यहाँ पे 2 है, तो 1 smaller than 2, then 0, then minus 1, then minus 2, then minus 3, then minus 4. 1, 2, 3, 4, 5 and 6. Now we are having 6. You have to write any 5 rational numbers which are smaller than 2. आप ऐसे भी कर सकते हैं, आप fractional numbers भी ले सकते हैं. Do you remember all proper fractions are lying between 0 and 1? आप कोई भी proper fraction में answer लिख दो बेटा, वो 2 से छोटा rational number ही आएगा. Because all proper fractions lying between 0 and 1.
अगर वो 0 और 1 के बीच में लाई करती है तो वो 2 से तो छोटी होंगी ना, तो यू कैन राइट आंसर लाइक 3/7, यू कैन लाइक 2/4, यू कैन लाइक 3/9, देन यू कैन लाइक 5/7, ऑल प्रॉपर फ्रैक्शंस, -2/8, ऑल दीज फ्रैक्शंस आर स्मॉलर देन 2, राइट। अब इसमें से कुछ कैंसिल भी हो रही है, आप जैसे भी लिखना चाहें आप अपनी मर्जी से लिख सकते हैं। जैसे आपने 2/3 लिखना है तो ऐसे लिख लो, 2/7 लिखना है तो लाइक दिस, राइट। यू कैन सी ऑल दीज फ्रैक्शंस आर स्मॉलर देन 2, होप इट इज क्लियर टू यू ऑल। ऑल दीज आर द रैशनल नंबर्स विच आर स्मॉलर देन 2, इवन यू कैन गो फॉर दीज इंटीजर्स और यू कैन गो फॉर फ्रैक्शनल नंबर्स, ऑल प्रॉपर फ्रैक्शंस लाइंग बिटवीन 0 एंड 1 एंड ऑल प्रॉपर फ्रैक्शंस आर स्मॉलर देन 2. Now let's move on next question. Now our next question is, find 10 rational numbers between -2/5 and 1/2. -2/5 और 1/2 के बीच में अपने 10 rational numbers find out करने हैं. Do you know that how many numbers lying between -2/5 and 1/2? Infinite many. इतने सारे numbers हैं कि आप count भी नहीं कर सकते हो, right? अब हो सकता है मैं यहाँ पे जो आंसर निकालूँ वो अलग हो, अगर आपको प्रोसीजर समझ में आ जाए आप अपने तरीके से आंसर निकालो वो अलग हो, राइट। बुक में जो आंसर दिया है वो आंसर अलग हो। देर आर इन्फिनाइट मैनी नंबर्स विच आर लाइंग बिटवीन दीज टू नंबर्स, राइट, बट योर आंसर शुड बी करेक्ट। आपको प्रोसीजर समझ में आना चाहिए, आंसर आपका सही ही आएगा, ठीक है। अब देखो बेटा, फाइंड 10 रैशनल नंबर्स बिटवीन -2/5 एंड 1/5। जब भी आपके पास ऐसे फ्रैक्शनल नंबर्स आते हैं, सबसे पहले आपने क्या करना है, यू हैव टू कन्वर्ट देम इनटू लाइक फ्रैक्शंस। लाइक फ्रैक्शन मींस देयर डिनोमिनेटर्स मस्ट बी सेम, इफ दे आर नॉट सेम टेक एलसीएम एंड मेक देम सेम, राइट। व्हाट इज द एलसीएम ऑफ 5 एंड 2? एलसीएम ऑफ 5 एंड 2, LCM of 5 and 2, सबको पता है कितना होता है, 5 ones are 5, 2 ones are 2, तो it is 10. What is the LCM of 5 and 2? 10. अब आपने दोनों के denominators को 10 बनाना है. Firstly, we are having 2/5. अब आप इसको किससे multiply करोगे 5 को कि आपके पास 10 बनेगा, 5, how many is a 10? 2's are 10. अब कुछ बच्चे यहाँ पे बहुत बड़ी mistake करते हैं, वो क्या करते हैं, denominator को तो उनको याद रह जाता है कि 10 बनाना है, पर वो ना न्यूमिनेटर से 2 को मल्टीप्लाई नहीं करते। बेटा देखो, जब भी हम डिनोमिनेटर को अपनी मर्जी से किसी नंबर से मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो हमें सेम नंबर से न्यूमिनेटर को भी मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। ये क्यों करना पड़ेगा? क्योंकि अगर आप इसको सिर्फ डिनोमिनेटर को मल्टीप्लाई करते हो तो आपका तो क्वेश्चन का स्टेटमेंट आपने खुद ही चेंज कर दिया। हमें इस नंबर को 2/5 ही रहने देना है, और 2/5 ये नंबर तभी रहेगा जब आप न्यूमिनेटर और डिनोमिनेटर दोनों से मल्टीप्लाई करोगे सेम नंबर को। क्यों? क्योंकि आप 2 से 2 कैंसिल करोगे तो ये 1 आएगा। और अगर आप अभी आपने लास्ट एक्सरसाइज में पढ़ा था ना कि अगर आप किसी भी नंबर को 1 से मल्टीप्लाई करो तो उसकी आइडेंटिटी चेंज नहीं होती है, इसलिए हम सेम नंबर से, अगर हमने किसी नंबर से हमें डिनोमिनेटर को रिक्वायर्ड है मल्टीप्लाई करना, तो हम उस सेम नंबर से न्यूमिनेटर को भी मल्टीप्लाई करेंगे, सो दैट कि हमारे क्वेश्चन का जो स्टेटमेंट है एक्चुअल वो चेंज ना हो। पर बच्चे क्या करते हैं, मैंने बहुत बार देखा है बच्चे क्या करते हैं, सिर्फ डिनोमिनेटर से मल्टीप्लाई कर देते हैं, न्यूमिनेटर से नहीं करते हैं, और फिर उनको लगता है आंसर गलत कैसे हो गया, वो तो गलत ही होगा, आपने अपनी मर्जी से क्वेश्चन का स्टेटमेंट ही चेंज कर दिया। अपने क्वेश्चन को अगर सिर्फ इसको मल्टीप्लाई करोगे तो आपने बना दिया इसको 2/10, दिस इज नॉट आवर स्टेटमेंट। अगर आप इसको सिंपलेस्ट फॉर्म में कन्वर्ट करोगे तो इट विल बी -1/5, विच इज दिस इज -2/5। तो इसका मतलब हमें जिस नंबर से हमने न्यूमिनेटर को मल्टीप्लाई किया उसी नंबर से हम डिनोमिनेटर को भी करेंगे, डिनोमिनेटर को जिससे किया उससे न्यूमिनेटर को भी करेंगे। दिस इज देखो -4/10, अब आप इसकी सिंपलेस्ट में कन्वर्ट करोगे तो यू विल गेट -2/5, इज इट क्लियर? तो अब यहाँ पे किससे नीड है डिनोमिनेटर को मल्टीप्लाई करने की, हमें डिनोमिनेटर को कितना बनाना है, 10 बनाना है, तो 5 को किससे मल्टीप्लाई करेंगे तो 10 बनेगा, 2 से। तो सेम नंबर से हम न्यूमिनेटर को भी मल्टीप्लाई करेंगे, 2 2s are 4, 5 2s are 10। नाउ और नेक्स्ट नंबर इज 1/2, 1/2 में भी डिनोमिनेटर कितना चाहिए, 10, तो 2 को किससे मल्टीप्लाई करोगे, 5 से। तो जिस नंबर से डिनोमिनेटर को मल्टीप्लाई करेंगे सेम नंबर से न्यूमिनेटर को भी करेंगे, 5, तो इट इज 5/10। अब
अब आप देखो, now our numbers become minus 4 by 10 and 5 by 10. बेटा, actual में इनकी simplest forms यही है, minus 2 by 5 and 1 by 2. आप चाहे इनकी cutting करके देख लो, you will get minus 2 by 5 and 1 by 2. अब देखो, minus 4 और 5 के बीच में कितने number add कर लाई करते हैं. Denominator को अगर आप hide कर लेते हैं यहाँ से, क्योंकि denominator same है, this is 10, this is 10. तो हाउ मेनी नंबर्स विच आर लाइंग बिटवीन माइनस फोर एंड फाइव? माइनस थ्री बाय टेन, माइनस टू बाय टेन, माइनस वन बाय टेन, फिर उसके बाद आ जाएगा जीरो बाय टेन, देन वन बाय टेन, देन टू बाय टेन, देन थ्री बाय टेन, देन फोर बाय टेन. एक बार काउंट करके देख लेते हैं, हमारे पास टेन नंबर्स बनते हैं. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. कितने नंबर्स आए बीच में? 8. बट हमें कितने नंबर्स निकालने थे? 10 नंबर्स निकालने थे. अब इसके बाद ये चीज आपने नोट नहीं करनी है, बट ये आपको पता होना चाहिए कि मैंने अभी नेक्स्ट स्टेप क्यों लिया है. मैंने इसी के बीच में दो नंबर्स फाइंड आउट क्यों नहीं करे? क्योंकि इसके बीच में जब हम दो नंबर्स फाइंड आउट कर रहे हैं तो हमारे पास 10 नंबर्स नहीं आ रहे हैं. कितने नंबर्स आ रहे हैं हमारे पास? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 नंबर्स आ रहे हैं. तो वी नीड टू फाइंड आउट 10 नंबर्स. तो इसके लिए हम क्या करेंगे, आप पहले आप ये चीज माइंड में भी काउंट करके देख सकते हो कि 4 से लेके 5 के बीच में कितने नंबर्स आते हैं डिनोमिनेटर सेम बनने के बाद. अगर नहीं आ रहे हैं तो आप इसको फिर से किसी और नंबर से मल्टीप्लाई करोगे, न्यूमिनेटर और डिनोमिनेटर दोनों को. आपने इनकी इक्विवेलेंट फ्रैक्शंस लेनी होती हैं. यू कैन टेक इट्स मल्टीप्लाइड बाय 2 एंड 2, दिस इज 5 बाय 10. अगेन यू मल्टीप्लाई न्यूमिनेटर एंड डिनोमिनेटर बाय सेम नंबर. व्हाट यू विल गेट है, इट विल बिकम माइनस 8 बाय 20 एंड इट विल बिकम 10 बाय 20. अब देखो काउंट करके, इसके बीच में 10 नंबर आते हैं. अगर तो आ गए, वेल एंड गुड. अगर नहीं आए तो हम फिर से किसी और नंबर से मल्टीप्लाई करेंगे. तो एक बार करके देखते हैं. नंबर्स आर माइनस 8 बाय 20 एंड 10 बाय 20. अब डिनोमिनेटर्स तो सेम ही है. माइनस 8 से पहले क्या आता है? 7 बाय 20, माइनस 6 बाय 20, माइनस 5 बाय 20, माइनस 4 बाय 20, माइनस 3 बाय 20, माइनस 2 बाय 20, माइनस 1 बाय 20, 0, 1 बाय 20, 0 बाय 20 भी लिख सकते हो आप, 2 बाय 20, 3 बाय 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. अब और भी नंबर्स आ सकते हैं, 4 बाय 20, 5 बाय 20, 6 बाय 20, 7 बाय 20, 8 बाय 20, 9 बाय 20, एंड देन यू विल गेट 10 बाय 20, राइट? तो हमें 10 नंबर्स रिक्वायर्ड थे, हम इसी में से 10 नंबर्स हमें मिल गए. तो नाउ वी कैन राइट, दीज आर द 10 नंबर्स विच आर लाइंग बिटवीन माइनस 8 बाय 20 एंड माइनस 8 बाय 20 एंड 10 बाय 20. अल्टीमेटली अगर आप इन दोनों को डिवाइड करके देखोगे तो आपके पास एक्चुअल क्वेश्चन ही आएगा. दोनों में 4 कॉमन है, 4 टू जा 8, 4 फाइव जा 20, दिस इज माइनस 2 बाय 5, दिस इज कैंसल विद 0, दिस इज 1 बाय 2. इज इट क्लियर? दीज आर द 10 नंबर्स विच आर लाइंग बिटवीन माइनस 2 बाय 5 एंड 1 बाय 2. इसको करने के और भी बहुत सारे मेथड्स हैं बेटा, ऐसी बात नहीं है, और जरूरी नहीं है हमेशा आपके पास यही नंबर्स आएंगे. नंबर्स कैन बी डिफरेंट, राइट? देर आर इनफेनाइटली मेनी नंबर्स विच आर लाइंग बिटवीन दीज टू नंबर्स. लेट्स मूव ऑन आर नेक्स्ट क्वेश्चन. एक्सक्वेशन सॉल्व करोगे तो आपकी अच्छे से प्रैक्टिस भी हो जाएगी. चलिए करते हैं ये वाला क्वेश्चन. फाइंड फाइव रेशनल नंबर्स बिटवीन 2 बाय 3 एंड 4 बाय 5, राइट? अब आप पहले, सबसे पहले जो हमने चेक करना होता है, डू दीज फ्रैक्शंस आर लाइक फ्रैक्शंस? इफ दीज फ्रैक्शंस आर लाइक फ्रैक्शंस, वेल एंड गुड. इफ दीज फ्रैक्शंस आर नॉट लाइक फ्रैक्शंस, if their denominators are not same, your first step should be make their denominators same, right? By taking LCM. किसी भी fractions को like fractions बनाने के लिए हम क्या करते हैं? Take LCM of their denominators. LCM of 3 and 5. 3 and 5 का LCM कितना होता है? 15. This is 2 by 3 and this is 4 by 5. कितना बनाना है इसका डिनोमिनेटर? 15. 3 को किस नंबर से मल्टीप्लाई करेंगे तो 15 बनेगा? 3
5s are 15. तो सिर्फ डिनोमिनेटर से नहीं करना है, न्यूमिनेटर से भी करना है. हमें अपने क्वेश्चन की स्टेटमेंट को अपनी मर्जी से चेंज नहीं कर सकते, ऐसा मैथ्स में कोई रूल नहीं है, राइट. तो अगर आप 5 by 5 से मल्टीप्लाई करते हो तो मीन्स अल्टीमेटली आपने 1 से ही मल्टीप्लाई किया, और 1 से मल्टीप्लाई करने का मतलब है सेम नंबर इज देयर, राइट. 5 how many are 5 3s are, तो यू हैव टू मल्टीप्लाई इट विद न्यूमिनेटर ऑल्सो. व्हाट यू विल गेट, 10 by 15, एंड है 12 by 15. अब देखो डिनोमिनेटर्स तो सेम हो गए, दिस इज 10, दिस इज 12, 10 by 15 एंड 12 by 15. अगर मैं बोलूँ कि आपने इसके बीच का नंबर लिखना है तो डिनोमिनेटर्स तो सेम है, 10 के बाद नेक्स्ट कौन सा नंबर आएगा, 11. 11 by 15 जरूर लिखना है, सिर्फ 11 मत लिखना, राइट. वो भी गलत है, 10, 11 by 15, ओनली वन नंबर इज देयर, और नंबर्स ही नहीं है बन रहे हैं, राइट. तो हम क्या करेंगे, अब हमें 5 निकालने हैं ना. तो मैंने आपको पहले ही बताया था कि अगर नंबर्स लाई नहीं करते हैं जितने हमें चाहिए होते हैं, तो हम किसी और नंबर के साथ न्यूमिनेटर और डिनोमिनेटर को मल्टीप्लाई कर सकते हैं. बेटा इजीएस्ट वे होता है, कई बार स्कूल में टीचर सिखाते हैं कि सीधा 10 से मल्टीप्लाई कर दो. हाँ, यू कैन 10 से मल्टीप्लाई करोगे तो और भी बहुत सारे मिल जाएंगे. अगर आप 2 से मल्टीप्लाई करके देखोगे तो देखो मिलते हैं आपके पास. अगर मान लो मैंने इसको 2 से मल्टीप्लाई कर दिया, अब मैंने मेरे पास कितना नंबर बन गया था, ये 10 upon 15 एंड दिस इज 12 upon 15. अगर मैं दोनों को 2 2 से मल्टीप्लाई कर देती हूँ, डिनोमिनेटर तो हमें सेम ही रखना है ना, तो हमें तो सेम ही नंबर से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा. दिस इज 20 by 30 एंड दिस इज 24 by 30. तो दिस इज 21 by 30, 22 by 30, 23 by 30. नंबर्स फिर भी नहीं आए, तो इट इज़ बेटर कि आप किसी छोटे नंबर को ना लेके आप सीधा 10 से भी मल्टीप्लाई कर सकते हैं न्यूमिनेटर और डिनोमिनेटर को, राइट. डिनोमिनेटर न्यूमिनेटर सेम बनने के बाद, सेकेंड इज अगर आप यहाँ पे 5 से भी करते हो ना मल्टीप्लाई, एज 5 इज देयर, तो अगर आप इन दोनों को 6 से भी मल्टीप्लाई करते हो तो भी आपके पास 5 नंबर्स बीच में आ जाएंगे. तो आप देख लो किससे मल्टीप्लाई करके आएंगे, ऐसा कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है, फिक्स्ड नहीं है कि आपने इसी नंबर से मल्टीप्लाई करना है, हमेशा 10 से ही करना है या हमेशा 3 से ही करना है, इट इज़ नॉट लाइक दैट. हम किसी भी नंबर से मल्टीप्लाई कर सकते हैं जब तक हमारे पास इसके बीच में जितने रिक्वायर्ड नंबर्स हमें चाहिए उतने नंबर्स नहीं आ जाते, तो ठीक है. तो वी कैन मल्टीप्लाई इट विद, वी कैन मल्टीप्लाई इट विद 5 से कर ले, 5, दिस इज 12 by 15, मल्टीप्लाई न्यूमिनेटर डिनोमिनेटर विद 5, यू विल गेट 50 by 45, 75, दिस इज 60 by 75. अब देखो नाउ डू यू गॉट 10 नंबर्स इन 5 नंबर्स इन बिटवीन, 50 है यहाँ पे और यहाँ पे कितना है 60. तो नंबर्स विच आर लाइंग बिटवीन 50 by 75 एंड 60 by 75, आपने 5 नंबर्स लिखने हैं. तो इट कैन बी 51 by 75. सिर्फ 51, 52 मत लिख देना, ये डिनोमिनेटर्स डालने जरूरी होते हैं, ये लाइक प्रॉपर फ्रैक्शंस हैं, राइट. दिस इज 52 by 75, 53 by 75, 54 by 75, 55 by 75. 5 तो बन गए, अगर आपको और भी लिखने हैं तो 56 by 75, 57 by 75, राइट. दीज आर द 5 नंबर्स विच आर लाइंग बिटवीन 2 by 3 and 4 by 5. नाउ लेट्स डू थर्ड पार्ट, सेकेंड पार्ट आप खुद ट्राई करेंगे, ठीक है. दिस इज 1 by 4 and 1 by 2, डिनोमिनेटर सेम, नो. टेक एलसीएम, एलसीएम ऑफ 4 and 2. What is the LCM of 4 and 2? 2 2's are 4, 2 1's are 2, 2 1's are 2, 1, 2 2's are 4. तो अब आपको डिनोमिनेटर कितना बनाना है, 4. तो यहाँ पे तो पहले से ही 4 है बेटा, इसको तो चेंज करने की जरूरत ही नहीं है. नाउ दिस इज 1 by 2. अब इसको 4 बनाने के लिए यू नीड टू मल्टीप्लाई न्यूमिनेटर एंड डिनोमिनेटर विद 2. दिस इज 1 by 4 एंड दिस इज 2 by 4. Now you have to find out 5 rational numbers in between, right? अब अगर आप multiply करते हो इसको 5 के साथ, तो देखो बनता आंसर. अगर मान लो मैंने 5 के साथ multiply किया तो यहाँ पे बनेगा 1 by 4, numerator denominator दोनों को 5 से multiply कर दिया मैंने, यहाँ पे 2 by 4, इसमें भी मैंने 5 से multiply कर दिया,
Right, here you will get 5, 5 fours are 20. This is 10, 5 fours are 20. So this is 6 by 20, 7 by 20, 8 by 20, 9 by 20, 4 numbers hai. So it is better to multiply both of them with 10. This is 1 by 4, multiply by 10, multiply by 10. बट एक्चुअल में जब हमने फाइव नंबर्स निकालने होते हैं ना तो हमें इससे बड़े नंबर से मल्टीप्लाई करना चाहिए. जैसे फाइव निकालने हैं डिनोमिनेटर सेम बनने के बाद इसको सिक्स से मल्टीप्लाई करोगे तो आपके पास डेफिनेटली फाइव नंबर्स आ ही जाएंगे बीच में. राइट, अगर आपने टेन निकालने हैं तो इलेवन बाई इलेवन से मल्टीप्लाई कर दो. पर यहाँ पे अगर आप टेन से भी करोगे तो भी आपके पास आ जाएंगे टेन बाय फोर्टी एंड हेयर यू विल मल्टीप्लाई टू बाय फोर टेन एंड टेन दिस इज ट्वेंटी बाय 40. Now find out the numbers which are lying between 10 by 40 and 20 by 40. This is यहाँ पे कर रही हूँ मैं 10 by 40 and 20 by 40. तो कौन से नंबर हैं? 11 by 40, 12 by 40, 13 by 40, 14 by 40 and 15 by 40. You can write 16 by 40, 17 by 40. These are five numbers which are lying between 1 by 4 and 1 by 2. Hope it is clear. Let's move on our second last question. Next question is find 5 rational numbers greater than minus 2. Minus 2 से बड़े 5 rational numbers आपको लिखने. Do you remember your number line? Middle में क्या होता है? 0. On right side 1, 2, 3, 4. On left side minus 1, minus 2, minus 3. 2 के राइट साइड में जितने भी नंबर्स लाई करते हैं ना वो सारे 2 से बड़े हैं और 2 के लेफ्ट माइनस 2 के राइट साइड में जितने भी नंबर्स लाई करते हैं वो सारे माइनस 2 से बड़े हैं और माइनस 2 के लेफ्ट में जितने भी नंबर लाई करते हैं ऑल आर स्मॉलर देन माइनस 2. राइट, नंबर्स ऑन राइट साइड ऑफ माइनस 2 आर ग्रेटर देन माइनस 2 एंड ऑन लेफ्ट साइड ऑफ माइनस 2 आर स्मॉलर देन माइनस 2. Now you have to write 5 rational numbers greater than minus 2. You can write any. You can write all positive numbers. 1, 2, 3, 4, 5. All are greater than minus 2. अब देखो ना ये आपका minus 2 है तो जितने भी number इसके right side में है ना ये सारे ही minus 2 से बड़े हैं. आप किसी को भी लिख सकते हो. Right? You can write answer like ये बनाने का need नहीं है. आपने सिर्फ answer लिखना है. This is the, you can write 1, 2, 3, 4, 5. Or you can write 0, 1, 2, 3, 4 or you can write minus 1, 0, 1, 2, 3, 4 or even you can write 10, 20, 30, 40, 50. Hope it is clear. Now move on our last question. Now this question is find 10 rational numbers. Ab kitne numbers find out karne hai? 10 rational numbers between 3 by 5 and 3 by 4. न्यूमिनेटर चाहे सेम है बट आर मोटिव इज टू मेक द डिनोमिनेटर्स सेम. राइट, हियर वी आर हैविंग फाइव, हियर वी आर हैविंग फोर. टू मेक द डिनोमिनेटर्स सेम वी नीड टू टेक एलसीएम. एलसीएम ऑफ फाइव एंड फोर. व्हाट इज द एलसीएम ऑफ फाइव एंड फोर? फर्स्ट इट विल गो विथ टू. फाइव विल बी एज इट इज. टू टूज आर फोर. फाइव विल बी एज इट इज. अगेन इट विल गो विथ टू. 5 will be as it is, 2 1s are 2, it can divide it by 5, 5 1s are 5, 5 1s are 5, 2s are 10, 2s are 20. What is the LCM? 20. Now, this is 3 by 5. तो किससे multiply करोगे? 20 बनाना है ना हमने, तो किससे multiply करोगे? 5, how many are? 4s are. तो सिर्फ denominator को नहीं, numerator को भी करेंगे. Right? अब इतना तो आप सबको याद हो ही गया होगा कि हमें दोनों से डिवाइड करना मल्टीप्लाई करना होता है न्यूमिनेटर और डिनोमिनेटर को सेम नंबर से. 5 4 आर 20. इसकी जो लीस्ट फ्रैक्शन होती है वो यही रहनी चाहिए 3 बाय 5. राइट, अगर आप इसकी कटिंग करोगे तो आपके पास आंसर 3 बाय 5 ही आना चाहिए. 3 बाय 4 है यहाँ पे, इसको किससे मल्टीप्लाई करोगे? 4 5 आ तो ऊपर भी 5 से. दिस इज 15 बाय 20. अब यहाँ पे 12 बाय 20 है, यहाँ पे 15 बाय 20 है. डिनोमिनेटर्स को अगर हम देखते हैं सेम है तो 12 और 15 के बीच में कितने मार्क नंबर लाई करते हैं? 13 बाय 20, 14 बाय 20. बट हाउ मेनी नंबर्स वी रिक्वायर? 10. तो इट इज बेटर टू मल्टीप्लाई न्यूमिनेटर एंड डिनोमिनेटर विथ 10. राइट,
12 by 20 multiply by 10 and multiply by 10. This is 120 by 200 and this is 15 by 20 multiplied with 10 and 10. You will get 150 by 200. This is 120 and this is 150. Denominators are same. अब देखो 120 से 150 के बीच में कितने नंबर्स लाए करते हैं 20 आपको कितने चाहिए 10 तो यू कैन राइट एनी 10 121 बाय 200 122 बाय 200 123 बाय 200 124 बाय 200 125 बाय 200 राइट नेक्स्ट इज 126 बाय 200 127 by 200, 128 by 200, 129 by 200, कितने हो गए? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Next is 130 by 200. Right, these are 10 numbers which are lying between 120 by 200 and 150 by 200. Right, these are the 10 numbers. This is your answer. Answer can be different in your books, right? Books में answer different भी हो सकते हैं बेटा आपको सिर्फ procedure पता होना चाहिए कैसे करते हैं आपके answers भी अलग आ सकते हैं right? But the main focus is on your concepts and procedure, right? So do practice of all these questions. If any doubt is there, kindly you can write in comment section. अगर आपको कुछ भी समझ में नहीं आया है अगर आप चाहते हो कि कुछ भी फिर से एक्सप्लेन किया जाए तो आप इसको कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो ठीक है थैंक यू